इस वायरल वीडियो में आप देख सकते हो कि इस पक्षी की पूरी बॉडी हिल रही है लेकिन सिर बिल्कुल स्टेबलाइज है। और इन पक्षियों के सामने तो दुनिया का सबसे बेहतरीन गिम्बल भी फेल है, क्योंकि ये उड़ते समय भी अपने सिर को बिल्कुल स्टेबल रखते हैं। ऐसा ये पक्षी अपने शिकार पर फोकस करने के लिए करते हैं, क्योंकि इंसानों के जैसे इनकी आंखों की पुतलियां नहीं हिलती। और ये कमाल का मैजिक करने में मदद करते हैं इनका VOR यानी वेस्टिबुलर ओक्यूलर रिफ्लेक्सेस, जो कि इसके स्पेशल नेक मसल्स के साथ मिलकर इनके हेड को बैलेंस रखता है। और सभी बर्ड्स का विजन भी बहुत ज्यादा शार्प होता है, जो कि ऑब्जेक्ट्स को ट्रैक करने और फोकस करने में मदद करता है। जैसे जैसे किसी बर्ड की उम्र बढ़ती है तो एक्सपीरियंस के साथ उनका हेड और भी ज्यादा स्टेबल होता जाता है। वैसे क्या आप बता सकते हो कौन सा पक्षी अपनी गर्दन को सबसे ज्यादा घुमा सकता है?